प्यार एक जानलेवा बीमारी है क्या? नहीं, ये मैं नहीं कह रहा, ये लड़की कह रही है। चलो तुम आपको ये वीडियो दिखा देते। ध्यान दो, प्यार एक जानलेवा बीमारी है। तो गाइस तुमने इस लड़की की तो बात सुन ली, चलो अब इन भैया की भी बात सुनते ही ये क्या कहते हैं। कोई लॉजिक तो होता नहीं तेरी बात में और लगता है तुझे दिमागी बीमारी है। कोई लॉजिक तो होता नहीं तेरी बात में और लगता है तुझे दिमागी बीमारी है। और प्यार का तो पता नहीं, ये बता तेरी कित्तों ने मारी है। आपको वीडियो कैसी लगी है? तुम्हें इन भैया की बात अच्छी लगी, इन लड़की की बात अच्छी लगी? कमेंट में जरूर बताना और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।